इस कैबिनेट में हम करेंगे 9th जनरेशन का पीसी बिल्ड। एएस रॉक का H370 मदरबोर्ड, कोर i5 9th जनरेशन का प्रोसेसर, 8 GB रैम, 512 GB का SSD। यह पीसी हम मोबाइल रिपेयर शॉप के लिए बिल्ड कर रहे हैं। कस्टमर पहले 4th जनरेशन कोर i3 का पीसी चलाते थे, वह बहुत ज़्यादा लैग करने लगा, इसलिए अब वह ये वाला पीसी ले रहे हैं। मदरबोर्ड में सारा कंपोनेंट्स लगाकर मदरबोर्ड का सेक्शन कंप्लीट कर देते हैं और कैबिनेट में असेंबल करके विंडो इंस्टॉल कर देते हैं। और भी इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बाय बाय, टाटा।